के लिए बहुत हेल्दी होता है। हाँ बनाओ। तो ये हमारा वीडियो और ये हमारे पास कुछ बजीज से बजीज भी कहते हैं और लव बर्ड भी। और हमारे पास है उसका एक खाना जो उनके लिए बहुत हेल्दी होता है। और वो कोथिमीर भी, कोरिएंडर भी खाते हैं। और ये हमारे पास 4 लव बर्ड हैं। अब इसकी क्वांटिटी बढ़ा देंगे इसके बाद। ये और इसकी ब्रीड है, इन दोनों की ब्रीड है। ये देखिए। थैंक यू दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और डाउनलोड कीजिए हमारे चैनल को प्लीज़। और थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।